आप जानते हैं कि ये कौन सा कीबोर्ड है? नहीं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। चलो अरे चलो भी। ये है एक बजट फैमिली प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस जो कि जेब्रोनिक्स की तरफ से आता है, ट्रांसफॉर्मर 1। तो इसका आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग और आपको बताएंगे कि इसमें आपको क्या क्या कंटेंट देखने को मिलता है, क्या फीचर्स है इसकी और क्या क्वालिटी है इसका। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। इस कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ऊपर में आपको एल्युमिनियम का फ्रेम देखने को मिलता है जो कि बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का एल्युमिनियम फ्रेम दिया हुआ है। और इसमें जो डिज़ाइन बने हुए हैं बहुत ही अच्छे और एकदम गेमिंग टाइप के, जो प्रीमियम गेमिंग टाइप के कीबोर्ड्स होते हैं उस टाइप के आपको डिज़ाइन देखने को मिलते हैं और बहुत ही अच्छा देखने में ये लगता है। अगर हम इसके पीछे की साइड में देखेंगे तो इसमें आपको प्लास्टिक का फ्रेम पीछे की साइड में देखने को मिलता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी वाकई में बहुत ही ज़बरदस्त इसमें आपको देखने को मिलती है। और इसके पीछे की साइड में आपको 2 स्टेप स्टैंड देखने को मिल जाता है जो कि कुछ इस तरह से है। अगर आप इसके दोनों स्टैंड को देखेंगे तो ये एक छोटा स्टैंड है और इसमें आपको एक बड़ा स्टैंड देखने को मिल जाता है और ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट करके इसका यूज कर सकते हैं। और कीबोर्ड के पीछे के साइड में ही आपको बहुत से छोटे बड़े डिज़ाइन देखने को मिलते हैं जो कि कीबोर्ड को एक जगह पे स्टेबल रखने में मदद करता है। कीबोर्ड और माउस दोनों में ही ब्रेडेड केबल मिल जाता है और केबल की यूएसबी गोल्ड प्लेटेड है। बोलो तो ये गोल्ड प्लेटेड है ना, यूएसबी को खराब नहीं होने देता है और ये लंबे समय तक चलने में मदद करता है और इसमें आपको जंग लगने का एकदम देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए अब बात करते हैं कीबोर्ड के कुछ स्पेशल फंक्शंस के बारे में, इसमें कितने कीज दिए हुए हैं, सारे चीज़ के बारे में चलिए बात करते हैं। ये 104 कीज वाला कीबोर्ड है जो इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया की के साथ आता है। बोले इसमें आपको मल्टीमीडिया की भी देखने को मिलता है जो कि आप वीडियो को पोस्ट करने में, वीडियो को चेंज करने में, साउंड को बढ़ाने में, घटाने में यूज करते हैं और ऐसे बहुत सारे काम में आप इसका यूज कर सकते हैं। हाँ तो देखो ये है फंक्शन की, इसको कुछ इस तरह से प्रेस करेंगे। ये तुमने कैसे बजाई? मैं नहीं बताऊंगा। हाँ तो देखो ये है फंक्शन की, इसको प्रेस करके इन सभी बटन को एक एक करके प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से काम करता है। अगर आप बिना फंक्शन की प्रेस किए बिना आप इन सभी बटन को प्रेस करोगे तो आप सर पटकते रह जाओगे पर ये बटन काम करने वाला नहीं होगा। इसमें आपको मल्टी कलर एलईडी मोड दिया गया है जो इसके एल्युमिनियम के मुखड़े को रंगीन कर देता है। और हाँ, फंक्शन की प्लस विंडो की आप प्रेस करते हैं तो यहाँ पे विंडो की लॉक हो जाता है और फिर अगर आप फंक्शन की प्लस W को प्रेस करते हैं तो जो ये एरो वाले बटन हैं आप इनको यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और इस कीबोर्ड में आप विंडो की और ऑल की को अनेबल और डिसेबल भी कर सकते हैं। और ये है कीबोर्ड के साथ में आने वाला माउस। इसमें आपको 1 2 3 4 5 6 बटन मिल जाते हैं, ये वाले नहीं, ये वाले। ये 2 बटन हैं जो आप फोल्डर के फाइल को आगे पीछे कर सकते हैं और इस बटन से आप कर्सर के स्पीड को बढ़ा सकते हैं। इस माउस में आपको हाई रेजोल्यूशन सेंसर दिया गया है और 3200 DPI का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो ये था इस कीबोर्ड का डिटेल रिव्यू और इसके सारे फंक्शंस मैंने इस वीडियो में आपको कवर किया है और बताया है। तो इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ नहीं डिस्क्रिप्शन में, और दबा दीजिएगा सब्सक्राइब बटन।